ट्रैवल कर रहे हो और गर्म पानी, कॉफी या मैगी की टेंशन? ए फ्लैट नो वरीज। यह ट्रैवल फोल्डिंग इलेक्ट्रिक केटल सुपर कॉम्पैक्ट, फोल्डेबल और अल्ट्रा लाइट वेट है। बस फोल्ड करो, बैग में रखो और कहीं भी यूज करो। इसमें मिलता है फूड ग्रेड सिलिकॉन बॉडी, फास्ट बॉइलिंग टेक्नोलॉजी और ऑटो शट ऑफ सेफ्टी। चाय हो, कॉफी हो या बेबी मिल्क, सब कुछ सिर्फ कुछ हाई मिनट्स में गर्म। यूएसबी और यूनिवर्सल वोल्टेज सपोर्ट के साथ ये दुनिया के किसी भी कोने में काम करता है। ट्रैवल का परफेक्ट पार्टनर, फोल्डिंग इलेक्ट्रिक केटल, कन्वीनियंस ऑन द गो।